إِنَّ اللَّهَ مَعَ الصَّابِرِينَ. وأيضا قال تبارك وتعالى في مقام آخر: وَلَا تَحْسَبَنَّ اللَّهَ غَافِلًا عَمَّا يَعْمَلُ الظَّالِمُونَ. صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الأمين الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا وشفينا وحبيبنا ومولانا محمد معدن الجود والكرم منبع العلم والعلم والحكم وآله وصحابه وبارك وسلم صلاة وسلام عليك يا رسول الله وسلم عليك وعلى آلك وأصحابك يا نبي الله صلى الله عليه وسلم صلاة وسلام عليك يا رسول الله وسلم عليك وعلى آلك وأصحابك يا نبي الله صلى الله عليه وسلم. اس رات سے واقف ہیں زمانے والے، اس رات سے واقف ہیں زمانے والے کہ زندہ ہیں محبت کے گھرانے والے اور مٹ گئے مٹتے ہیں مٹ جائیں گے آخر، اور مٹ گئے مٹتے ہیں مٹ جائیں گے آخر. شبیر تیرا نام مٹانے والے، اور ذرا انسانیت کو بیدار تو ہو لینے دو، ذرا انسانیت کو بیدار تو ہو لینے دو. ہر قوم کہے گی کہ ہمارے ہیں حسین، ہر قوم پکارے گی کہ ہمارے ہیں حسین. شاہ است حسین، بادشاہ است حسین، دین است حسین، دین پناہ است حسین، سردار نداد دست در دست عظیم، حق پاک بنا الہ الا است حسین. معزز حاضرین، عزت ماں خواتین، السلام السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. امام حسین علی مقام رضی اللہ تعالی عنہ شہداء کربلا کی بارگاہ میں خراج عقیدت پیش کرے لا کرے پامرے جمع تھے آئے ہیں. اللہ رب العزت جل جلالہ امام حسین علی مقام ان شہداء کربلا کی مزارات متے کروڑوں پہ جو رحمتوں اتارے ان انہی کی شفاعت پاک حق میں قبول فرمائے. اللہ رب العزت جل جلالہ جب انسانے کے پیدا فرمائے مری کرا تھی افضل پوری کائنات میں حضرت انسان، مری انسانے میں اللہ تعالیٰ اگر کہہ کے افضل بنائے ہوئے تو یہ انبیاء اکرام کی جمع، انبیاء اکرام کی جماعت میں اللہ تعالیٰ مری کنا اونچو مقام فضیلت درجو پانچ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اللہ پاک عطا کر. ارے حضور کی ذات گرامی میں اللہ تعالیٰ عمر درجہ کمالات فضیلت عمر چیزوں رکھے کہ یہ دیگر انبیاء کرام میں ذرا موجود، بلکہ مرے انبیاء کرام میں الگ الگ کی کمالات میں موجزات ہوا. اللہ تعالیٰ حضور کی ذات گرامی میں ذرا یہ مرے کمالات اللہ تعالیٰ ذات گرامی میں رکھی، خدا نے ایک محمد میں دے دیا سب کچھ، خدا نے ایک محمد میں دے دیا سب کچھ، کریم کا کرم بے حساب کیا کیا. دوستو شہادت اتنی عظیم چیز ہے، شہید جو اللہ کی راہ میں پہ جان گوریے تھا
मजाक और मिल्लत और धर्म में भी तो मान है सम्मान अने दुनिया की नजर निजारा पर घरे ही ऊंची चीज है। कोई अगर पिंडी देश ला करे शहीद थी तो कोई पदरे की ते मारू के मान की नजर से नहीं शहादत ऊंची चीज है। अल्लाह ताला जो को इनाम याफ्ता बंदे की लिस्ट बयान फरमाए ते निजारा शहीदों पर सिखाए اولئك الذين انعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن اولئك رفيقا کہ اللہ تعالی جا جہمت انعام و اکرام کیا ہے یہ چار جماعت پھر پان حکم دفعہ کے نہیں میں آئے ہو کہ بندہ تو نماز اور بھی انتارے منہ نے دعا کری دے اہدین صراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم اے اللہ سیدھے رستے مت ہلائے صراط المستقیم مت ہلائے انہی جو رستو جہمت خود انعام اللہ کے انعام کے مت تھیو تبھی آیت میں وضاحت ہے خلاصہ اللہ تعالی فرمائے تو کہ مجا انعام یافتہ بندہ کیا ہے نبی دی جماعت صدیق دی جماعت شہید دی جماعت ان اولیاء اللہ دی جماعت یعنی چار جماعتیں مت اللہ تعالی دے انعام و اکرام انعام یافتہ انہی میں اگر انہی دے رستے مت ہلیا سی تو یقین سمجھ جا کہ پاں کامیاب تھی گئے دیرو سیدھو رستو قرآن جو تو سیدھو رستو وہ کہ اگر اللہ وضاحت فرمائے تو وہ کہے کہ قرآن جو رستو ہے یہ سیدھو رستو وہ کہے خالی حدیث جو رستو ہے یہ سیدھو رستو وہ کہے کہ نبی دی جماعت ہے یہ ان کی بس انہی کی تابع داری کرن سوائے کہ نہیں کریں گے اللہ تعالی چار جماعتیں جو ذکر کرے ہمیں گویا فرمائے تو کہ چار جماعتوں انعام یافتہ ہی انہی کی تابعداری کرو ان میں چار جماعتیں جو کو ہے اللہ تعالی انعام یافتہ بس جو ذکر کرے تے میں پہلو نبی وہ صدیق تری نمبر میں شہید اور چوتھے نمبر میں ولی اللہ چار جماعتیں مشکل ان آیت کی روح سے شہادت ایک جو کمال ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی شہادت نصیب کلا ہوا حالانکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی اچھا ہو تمنا ہو حضور کی شہادت بظاہر کلا ہوا علمی گفتگو ہے پر آسان کرنے کی کوشش کریں تو اسے مجھے ارادہ نہیں ہو کہ مولانا صاحب کی تقریر سونا مولانا جی حکم جو لے اور وہی اسے تقریر کرنا کرے اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اچھا ہو کوئی انبیاء کرام دی کو جماعت ہے میں جا کے 4000 نبی اللہ دی راہ میں شہید کیا گیا قران مجید میں صرف اشارہ ملے تو و یقتلون النبیین بغیر الحق کہ کئی اللہ دا نبی بغیر گناہ جو قتل کرے جائے وہ کو کا نبی اڑا ہوا کہ جے کہ الگ اعلان شہید کرے میں آئے جی حضرت یحییٰ علیہ السلام کوک نبی ہے کہ گفت میں قتل کرے میں ہے تو قاتل کو رکھے رو یہ خبر پتہ ہے امت کا شریف انہی نبی ہے کہ قتل کیوں تو 4000 نبی شہید دیا تھی سکے تو کہ کوک چاہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بری نبی ہے جا سردار ہے حضور بجارہ مرے کمالات نے درجہ دیئے ہی یہ مرے گن موجود ہوا پر وصف شہادت بجارہ اساجہ نبی آنے نبی کی درجے میں ودا نہیں اللہ کی قدرت کی منظور نہ ہے کہ کوئی پر درجے میں کوئی پر وصف میں کوئی پر کمال میں اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے بدلے اللہ تعالیٰ کے ای شرف شہادت کو حضور کے نیو پر اگر شہادت کیے ایری شہادت کی اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی کہ ایری شہادت کو جی ہوتے ایری شہادت کروں دردنا عذیت بری ایری کوئی کی شہادت تھی ایری شہادت کو جی ہوتی نہیں کپے قرآن کہ آل آتا ہے آل آفادی بلایا جتنی ودود احانت کیے ذلت دیے اللہ کی راہ میں شہادت اتنو ان شہادت ان کو مقام اگر اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہیں رحمت خدا ودی بلا کی گوارا کرتا
अरे साथ है साथ है कई गैर मुस्लिम जो ब्याह धरने वाला की मुसलमान के जो कानून के नियम लिए कि बेशक आज नबी अल्लाह का हबीब जैसे कायनात में अल्लाह ताला पूरी कायनात के बनाए पर छेले छेले आगे नबी के हाल को अगर शहादत की एड़ी की दर्द ना करूं शहादत की तो बड़ा इंतजाम करे मुसलमान पंडित गर्दन नीचे चुका दोस्तों यू कारण हुआ अल्लाह ताला जल्ल जलालहु के हुजूर के शहादत नहीं पढ़ाए पर ई सजो शहादत को प्रोसेस अल्लाह के रसूल मते तो गुजरे ई मरे मरहला हुजूर पाक ने कहिए बियो को करे अरे इनको जस अरे शेरो जो को अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए इल्ला करे अल्लाह ताला वो तने के तो ने इन हुजूर जो गैर का पे पेंडो का तो हुजूर जो औलाद जो को नरीना होना पुत्र वा रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम साहिब जादा पहलो हक ई जो बने पर दोस्तों ई तो बचपन में दूध पीते के जमाने में इंतकाम ना पूरे ला करे कि अगिया जो नबी हुआ वो पिंडे नबी के छोकरो पर नबी हजरत इब्राहिम के नबी ये फर्जन इस्माइल अलैहि सलाम पर नबी याकूब अलैहि सलाम पर नबी ये फर्जन यूसुफ अलैहि सलाम पर नबी जकरिया अलैहि सलाम नबी ये फर्जन यहया अलैहि सलाम पर नबी दाऊद अलैहि सलाम नबी ये पुत्र हजरत सुलेमान अलैहि सलाम पर नबी पिंडे नबी ये पुत्र पर नबी अगर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम औलाद नरीना होए ने नबी न बने तो इको खामी रही मिले कि ना वो हिंदा जी में कने वो नबी पहले नबी नहीं हो तो तब नबी हुजूर जो तो तब नबी न थे इतने लाकर अल्लाह जी मनशा ने मर्जी हुई कि बुलू भी अति पहले अल्लाह रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जी औलाद है नरी ना जो को है कि बचपन में गुजार ही रहे फर्जों का अल्लाह रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इंतकाल देना हुजूर कहता कि हर नबी की औलाद उनकी पुत्र भी जाती नस्ल चालू थी है अने उनकी नस्ल कया पशु की होती कादर ने फात पर जारा मुझे सहज जाती है इनकी जो औलाद भी जाने मुझे नस्ल चालू थी मैं तो औलाद पहलो तो फर्जन को अपनी तो बचपन को जा रही है तो कोई नवा आसान इमाम हसन इमाम हुसैन अली मकाम की अल्लाह ताला इनी वो हस्ती है कि अल्लाह ताला जल्ल जलालहू इन शहादत ना करे मुंतखब फरमाए ई जदी ते हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो कौन हुआ एरी ते जाहिरी शक्लो सरत सूरत में पर अल्लाह रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मुशाह होना हजरत अली शेर बता दी अल्लाह ताला फरमाई था इमाम हसन मुर्तबा मथे वटा करे अरे सीने से की हुजूर से मुशाह होना बड़ा इमाम हसन अरे छाती वटा करे नीचे जो दाड़ा नहीं इमाम हुसैन अली मकाम दी अल्लाह ताला आरो जो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुशाह होना शहादत तो वसो ई है कि जो आगाज जो है कि मारू मैदान में जंग में उतरे को जख्म लगे खून होए की शहादत तो आगाज से होती है शहादत के सिरी जो आगाज हुजूर की जात से होता है शहादत के जहरी जो आगाज अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात से होता है जल्दी कर दियो भाई कि जंग के बहुत बेचारा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पेशानी मुबारक जख्म दे अब न मुबारक जो को हिंदी ते खड़ो रहे खून भयो है खाली इतरो थयो अल्लाह ताला जल्ल जलालहु ने हजरत जिब्रील अमीन अलैहि सलातु सलाम के आदा है कि जिब्रील वे मुझे महबूब की पेशानी में जाके खून चालू भई गयो है अगर जमीन पे अकी दो तो जमीन सब्जो नहीं होगा है तो आफत आती मेरी दुनिया वाले माते जल्दी में जाने खून जो को है गिरी गई जमीन तो चले जाने नहीं गई सिद्र जो मुमताज की हजरत जबील अकबर इस्लाम अच्छी कह रही है जमीन पे खून छड़े लगता है अरे इन जो आगाज को खून हुए इशाद के जहरी जो आगाज जो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दी जो पर कुदरत ए खुदा को जी गवाह ना कहे अरे साथे साथे शहादत सिद्दी जो को है इन जो आगाज पर अल्लाह रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहलो प्रयोग की जो जंग के खंदक के मौके मते अपना स्वाभी हुआ यदि यहूदिया औरत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दावत दावत के अने इन जो गोश में जाना जहर बनाए
जरा खादिला कर अल्लाह रसूल का साबी पिया और करे ता खादिला करे इन ता एको गरु हुजूर पर परे और एको गरु साबी पर परे इन ता अल्लाह रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहता कि ही वो सब के तेई जो है कि अल्लाह रसूल आई खैदा ना के हुए जरा जेल में जाते और यो की औरत की बुराई है ना कि हासत की जाता है जेल में पूरे ना इतने ना करी कि अगर अल्लाह जो सच्चा नबी हुंदा तो जेल हासत ना करी तो अथवा जेल आके पिटाई के नहीं अगर अल्लाह जो नबी रहे हो तो जेल कहीं अगर खत्म नहीं जो माज अल्लाह तो असा की जान थोड़े पहला ही की उ साहब ये तो बटो बने हुजूर पर बने होते ऊपर मरे इन जेल में जाई तो मतलब सलाहियत वही कि मालूम जो है इनकी जिंदगी जो है नहीं सके तो उ साहब ही शहीद नहीं चुका पर अल्लाह रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जेल असर ना के अल्लाह ताला की कुदरत कामिला हो अल्लाह जो है कि वल्लाहु यासलुक मिनन नास ए महबूब अल्लाह पाक आके मारू ने थी बजाई तो जहर मिले हो पर अल्लाह ताला जुल जलालु बचाए अल्लाह रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की 63 वरे में जरे मर्ज और मौत बीमारी के हाल हिसाब है जो हुआ है वफा देखे मुस्लिम शरीफ हदीस है कि अल्लाह रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मर्ज और मौत में हजरत बीबी आयशा सिद्दीका हजरत बीबी फातिमा के कहता कि आयशा जो को खैबर में जा रहा मुके जय देवारन उनकी तकलीफ आज भी सुदिया महसूस करे तो वो तो जहर खाते जहर खाते लोग अल्लाह ताला जल जलालहू को हुजूर के बचाए तो मतलब ये शहादत सिर्री जो को है इन जो को है आगाज पर अल्लाह रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जंग खैबर में थियो और शहादत जहरी जो आगाज अल्लाह रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जंग बहुत कर અને એની બોય જો શાહ તુમના હોય કે ઈમામ હસન જે સેમિદાર આવે અને હઝરત ઈમામ હુસૈન જે સેમિદાર આવે એટલા અલ્લાહ રસૂલ સલ્લલ્લાહુ અલૈહી વસલ્લમ મશહૂર હદીસ છે હુસૈન ઉમ્મતી માના મિન હુસૈન હુઝૂર કહેતા કે હુસૈન ઉમ્મ જાનાઈ અને આઉ હુસૈન છે ઉલમાએ કરામ ની તશરીહ કઈ હદીસ છે કે હુઝૂર કહેતા કે હુસૈન ઉમ્મ જાનાઈ કી તો સમજા દે કે હુઝૂર જી સાહેબજાદી હઝરત બી ફાતિમા કે ઝારા हजरत फातिमा का फर्जंद हजरत इमाम हुसैन इमाम हुसैन हुजूर पे जल्दी तो समझा के हुजूर जो ई फरमानो कि आओ हुसैन पे जा रही हां इनसे इशारा शहादत की तरफ है जो इमाम हुसैन अली मकाम रजी अल्लाह अन्हु हेरी जो शहादत देनो हो कि असल जरा शहादत हुजूर की शहादत हुसैन की शहादत हुजूर माता की तुझी शहादत है इनकी तरफ इशारा हुआ अना हुसैन उम्मती वाना मिलल हुसैन क्या हुसैन पे जा हुसैन से जा दोस्तों शहादत भी बड़े थे पर करो शाह हजरत अमीर हमजा की थी के इधर आप के जंगे बहुत बेचारा शहीद करे में आयो इंटा ने हिंद अबू सुफियान की घरवारी अमीर हमजा के शहादत के बाद इन जो पेट धीरे करे कले जो जिगर कदी करे चबे करे इन जो हार बनाए के फिर गली नक करे तो आप जा कन नक चप वगाई कपे करे जो को शक्ल का मतलब बदलाए वे एरी कोई अमीर हमजा के अल्लाह तआला के हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चचा है इन्हीं की हेरी कोई कोई हेरी भी इतनी पहला जो कोई कैदी कर रही हूँ शाल देखते हैं ये अमीर हमजा था इतने का लगा था सैयद उस शहदा ये अमीर हमजा था इमाम हसन जो लग इमाम हुसैन जो लग करवा शहीदे आजम हुसैन जैसा शहीद आजम जहां में कोई हुआ नहीं है छुरी के नीचे गला है लेकिन कोई किसी से गला नहीं है इमाम हुसैन अली रजी अल्लाह अन्हु शहीद आजम एरी शहादत जो कोई मुसलसल हमेशा मोहरम में जरा सुनो था कि किन दिन ते किन शान से अने किन अंदाज से हजरत सईद ना इमाम हुसैन अली रजी अल्लाह तआला शाहत को जामोश करो किन अंदाज से हजरत सईद ना इमाम हुसैन अली रजी अल्लाह तआला के मैदान करबला में जो शहादत को जामोश करो ऐ थोड़ो का आज ये कल्पना के आज ये विचार के आज ये सोच के करबला के मैदान में हेला बहुत के जरे जो ई काफलो जो को शहीद या से अरे मरे काफलो बीबी सैयद अली से 120 क्या बे अरे अलग अलग रिवायत में ऐसा है सामने 22000 जो लश्कर है जरला पानी पर बंद है अगर पानी न हो तो मारू के तकलीफ और ऊंची थी पर इमाम हुसैन के सामने तो सजो अलग मंजर है कि मेरे फरात सामने है ने बोझा मारे मेरे फरात
समय ने मोजा पाए। तो अगर पानी बंद करे वो लोगों को कोई अफसोस न दिए। इमाम हुसैन अली मकाम के पानी बंद करे वाला गैर है, बल्कि पेट के मुसलमान कराए पाए हुजूर मते कलमा पढ़े पाए। ईद इमाम हुसैन अली मकाम के पानी बंद वो हसन रजा खान रहमतुल्लाह ने इमाम अलाज ने जब रिडा भाई कहता कि तेरी कुदरत जानवर तक आप से सैराब हो, ये अल्लाह तोजा राह तोजा रम तोजा भी तू जाने तो तेरी कुदरत जानवर तक आप से सैराब हो, प्यास की शिद्दत से तड़पे बेजबारे हले हले, ये अल्लाह तोजा तनासा के साजिए कौसर जा नवासा मैदान करबला में प्यासा इन मेरे फुराक जाती मरे पानी पिए। इमाम हुसैन अली मकाम ते पानी बंद अने पानी बंद करे वाला गैर ना बल्कि हुजूर जो कलु पड़े ये इमाम हुसैन का खबर सुन उन्हें इमाम हुसैन ने इंतजाम मेरे कि अगर मैदान करबला में जा रहा त्रै दी सूजी पानी बंद क्यों हो, पानी बंद क्यों हो, के क्यों हो, यजीद की कुफिया क्यों हो, अगर अल्लाह ताला जल्ल जलालहु करबला की सरजमीन मथे पानी बरसात वसा वेंदे तो केतरा तारा रहे अब वही त्रेडी को एडी गर्मी में करबला की सरजमीन मथे अगर अल्लाह ताला ही वधने वालो को दी पैदा करे छाई करे वेंदे तो के रोके वाला नहीं चाहिए मैदान करबला बल्कि अल्लाह ताला जल्ल जलालहु सूरज के हुक्म में कहे सूरज अज जकी तो में जरा तपिश होए तापमान होए मैदान करबला में फेंका इन नेरे फुरार मजा बजे कुसी कुसी बाप देख रही के ये लाकी में मत कि अगर के ये गर्मी मेरे बैग मत में सामने वाले मत गर्मी होई उन वटे छूटो पानी होई बनी कर रह दिए थे पानी पी के ने एडा इतरे दी सुदी मत पानी मार असल में मरो अल्लाह की तरफ से इंतियाम अगर इमाम हुसैन अली मकाम भी अल्लाह तआला रो जमीन की हुक्म करिए तो जमीन में जा पानी निकले अगर औलाद इब्राहिम ला करे जमजम जो कू अची सके तो चालू थी सके तो हुजूर की औलाद ला करे कोई ना पानी ना पर इमाम हुसैन ने दुआ की और इम्तिहान जितनी कठिनाई जितनी शक्ति जितनी आजमाइश उतना दर्जा बना वो कल्पना में कहो कि अगर चाहो हो चाहो इमाम हुसैन का काम माने कि एंटा यकबार की हम लोग करी अने मरी के शहीद कर सके चलो बाप या जाए तो लश्कर जर राजी तो हम लोग कह रहे हैं पंच में लेने के तारे शहीद करे हुए नहीं है क्या कोई हम बच्चे उस जख्मे से चूर दिए जर थोड़ी घड़ी रमक बाकी हुए इन तारे आवाज दी के उसे तो जो साथी दिला के हम अल्लाह हु अकबर बड़ा पूरा सब कुछ तो इमाम हुसैन जी जिंदगी में अज पान में अरे घने अल्लाह ने करे एक्सीडेंट किए अने बचार जाने बहुत थी भी नहीं उन चीज लाश है बाबू ने सेंस था तो घने आ होने था मेरे को पन्नो नहीं सुनी घर को बाहर आ रहा है कभी तो ध्यान से भरो अच्छी मुझे बीमार नहीं अरे खूब पूछिए आका हुसैन ने दिल दिमाग बटा के मैं हुसैन अली मकाम जे जो लाशू खया थे जे जा टप टप त्या पर खड़ी थे खिमे सुदी बजाय थे केरो इमाम हुसैन जा होला कोई आप जा भा हुआ बद्री जा हुआ भाड़े जा हुआ इमाम हुसैन का नौजवान फर्जन था करो अजीम अजीम है इमाम हुसैन का काम था दोस्तों ई टाइम पर आयो इमाम हुसैन अली मकाम भी अल्लाह ताला जवान बकी के इमाम कासिम पर अल्लाह जी रहमत शहीद किया और ने मोहब्बत जी हजरत इमाम हुसैन अली मकाम भी अल्लाह ताला ने भाड़े जी हजरत बीबी ज़ैनब का फर्जन था बीबी ज़ैनब बच्ची ने कहता कि बा हुसैन मैदान करबला में कौन है कि रजा ने आओ लड़ाई में लड़े ला करे हुए हैं मुंह ने मुझा को लिदा फजल दे और ने मोहम्मद खत अटवारे दे रजा जो कि मैदान में जश्न कर अगर कयामत तो मां बाप मदर जारा को पूछे कि ज़ैनब तू हुसैन से की मैदान करबला में बीवी हुई है तू करो कुर्बानी देने आओ तीन सका के पूरी जिंदगी दी पूजी हुई आओ इमाम हुसैन के कदम पर रखन पर गई है हजरत बीबी ज़ैनब जा एक बच्चा इमाम हुसैन जी के रजा के अंदर ले था अरे असद अदवर ने पेंजे कद कना पर वरी तलवार पानी ने बेदा रहे असल में अल्लाह ताला जी इमाम हुसैन का अमानत मंगे हुए
इमाम हुसैन हके कई करे अमानत अल्लाह दी बारगाह में पेश करे जाओ जने जख्मे से पूछू ते जमीन ते चढ़ा इमाम हुसैन के उम्र में साथ आवा दे तो के हुसैन आज बाणे जे लाश खड़ी मजो इमाम हुसैन अली मकाम ये अल्लाह तआला अपनी बोए बाणे जे लाश खड़ी ने राजे ता पूछे ता बीबी ज़ैनब केना इनका वीडियो ने सैयदा ने कहतु हजरत बीबी ज़ैनब सलाम अल्लाह अलैहा नमाज पढ़ी हुई पूरी थी नमाज ए अल्लाह मुजी जी पूजी में जिंदगी थी तो जी दीन ला करे कम आवई मतलब तो शुभ बन ये अहले बैत की सबर अजीजा ने बहुत सारा अरे के इमाम हुसैन के सामने हम अली पर आए नौजवान इमाम हुसैन का फर्ज है एड़ो वरे की उम्र की जवानी है अगर तू साहिब औलाद होगा तुझे औलाद का गम याद होगा घर जिस शिकस्ता दिल का लूटे उससे पूछिए अकबर सा लाल जिसका चुने उसे से आप को लगा हम शिकर मसाव शब्बी है मुस्तफा ये अच्छी इजाजत के देता है ये पर जख्मे से चूर चूर थी करे अरे जरे दम रूनी की परवाज करे थी इन्हीं की लाश रुवा रखे पहमा मुसैन के ना कहीं चुने पीने वाले हे को इमाम हुसैन को दिल दिमाग है अरे हैदा मरे तो कौन रज जाने गम अरे चिंता जवाब है इता इमाम हुसैन अली मकाम की अल्लाह ताला अनु इन्हीं की रगो रेशा में अली शेर खुदा रजी अल्लाह की खून की तासीर हुई फातिमा ने जरा जो दूध जो को इंजो असर हो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जबान मुबारक की चूसो से जो असर हो जी तकलीफ में वदा रो जो थी इमाम हुसैन अली मकाम की इस्तिकामत में और वदा ये उसे तेरा ही काम था कि सब लाल अपने फिदा किए तुझे इन सितारों ने डूब कर शब गम का चांद बना दिया ई वारो पर आयो इमाम जैनुल आबिदीन रजी अल्लाह तआला कहता के ए बाजा आओ अपना मैदान जंग में जारा नरेला करे वना अल्लाह जरा सो इमाम हुसैन अली मकाम कहता के जैनुल आबिदीन आई मुजा को औलाद मदीना में आई वडा है और तेरा करे बेरम तरीके आई जरोगा या तो बड़े शहीद थी चुका है लिहाजा आपके इजाजत ना इमाम जर आपकी तलवार खड़ी होते की कोशिश करिए ता पर बीमारी के कारण न कहा कि कमजोरी के कारण लड़ पड़े खड़ी आप कहता ए जुल आबिदी चिंता न करो जे अजरो सवाब अली अकबर के कासिम के अब्बास के नी के जे मिल दो सवाब आके पर मिल दो अने आई पुछिया रो ई जो अमानत हो मुझे बात नहीं की पर आई सब आवा के अता करिया तो सिरे से लगाई ता दुआ भी है ता अने सब की तल्कीन करिए था अने मेहमान हुसैन अली मकाम की अल्लाह तआला पेट पर मैदान में चले जा साथ वाले भाई बेटे हो चुके सारे शहीद साथ वाले भाई बेटे हो चुके सारे शहीद एक दम बाकी रहा है हजरत शब्बीर का चले इमाम हुसैन अली मकाम बचा हुआ है अल्लाह हू अकबर को बन सकता हूं इमाम हुसैन अली मकाम की अल्लाह तआला चाहता कई के पहलवान जो अकेला हुआ इन्हीं के वासने पे जहन्नम करिया था हेटरी मतबा गो गोड़ा करे तेरे फरात में जरा दाखिल नहीं हुए था गोया जैसा के अगर दारिया तो पानी पी सका तो मुके तेरे फरात तो पानी न हो होजे को सब जो पानी हुजूर क्या करो पी लो ओए जरे इमाम हुसैन मत अखबार की अमलो करिया था तक में से चूर चूर रही देखो जख्म आपकी पेशानी मते पर लगे तो इमाम हुसैन अली मकाम भी अल्लाह तआला ने जमीन पे अकेता छणे ता इंतार शुमर दोरी करे इमाम हुसैन ने सीने में सवाब दी इमाम हुसैन अली मकाम की अल्लाह तआला कहता है कि शुमर आज जुमे जो नहीं है बड़े मुझे नाना जो उम्मत की नमाज वगैरह अदा कई दाऊ जुमे जी 56 वरे 5 महीना 5 दिए जी मुझी उम्र है हिकड़ी पर मुझी नमाज करा ना पूरी बात की माटे को मुझे सीने ता हट ताकि आखिरी जो है नमाज अदा करें अल्लाहु अकबर देखो इमाम हुसैन अली मकाम की बीव कोई मांगनी कबूल ना है अली असगर के पानी पीने की गाल में से कबूल ना है कोई चीज जो को कबूल ना है पर जब नमाज जो ना आए हो एक ताले शिमत राती मुझे तो पूरे ना करें कि इमाम हुसैन की असल शहादत कोई दीन की कानून नहीं की बचाए ना हो अरे दीन जो कानून नहीं तो अरकार टाइम जब नमाज है असलात इमादुद्दीन असलात सैयदत और हसना कि मेरी नेकियों की सरदार जो नमाज है एले नमाज की अहमियत उम्मत मुहम्मदी में उजागर है कायम सूरी तैला करे कि शबक रटी के तो इमाम हुसैन अली मकाम की अल्लाह तआला नमाज अदा करे
चलो नमाज ना करे पहले वो कपड़ा पाक करे जिस्म पाक करे जगह पाक करे पानी न होए तो तयम ही करा दे कई जो है उजर बाकी हो इमाम हुसैन का पानी पीजे ला को ना गुसल को क्या किए वो जिस्म में जा जो को जख्म में जा खून वही चालू है कपड़ा खून से तरबर रहा है वजू ना तयम करा दे खाक से मिट्टी से खाक करबला की जो है ये अहले बैत के खून से रंगीन है जमीन करबला पर फातिमा के फूल बिखरे हैं जमीन करबला पर फातिमा के फूल बिखरे हैं शहीदों की खुशबू है के सब जंगल महकता है शहीदों की ये खुशबू है के सब जंगल महकता है कितने बिखरे हुए हैं मदीने के फूल कितने बिखरे हुए हैं मदीने के फूल करबला तेरी किस्मत का लाखों सवाल इमाम हुसैन अली मकाम तैयब करी तो पूरे में करी करबला की खाक का खून से कम बता है बस इन हालत में जा रहा कि अल्लाह जो सच्चो आशिक इन पोजिशन में जा रहा अल्लाह हु अकबर जी करे खत्म कर अल्लाह को ने मुख्तसर सूरत रुकू करी तो इमाम हुसैन अली मकाम की अल्लाह तआला ने अने पहलो सजदो इमाम हुसैन की रकात पहलो सजदो अने जिंदगी हुसैन तो आखिरी सजदो शिमर भी जा रहे के बोलो पड़ी दोस है इमाम हुसैन को सरजियों को कलम करेंगे तो इनाम जो अफ्ता हूं कल एर सजदे की हालत में जा रहा इमाम हुसैन अली मकाम की अल्लाह तआला के शिमर शहीद अल्लाह अकबर कुरु मंजर कि शमशीर पर कफ काफिर हो खड़ा और कोई हो यूं सजदे में पड़ा शमशीर पर कफ कातिल हो खड़ा और कोई हो यूं सजदे में पड़ा कहती है जमीन करबो बला इस शान का सिद्धा खेल नहीं कहती है जमीन करबो बला इस शान का सिद्धा खेल नहीं इस नवासे पर मोहम्मद मुस्तफा को नाज है इस नवासे पर मोहम्मद मुस्तफा को नाज है इसकी हिम्मत पे अली शेर खुदा को नाज है सजदे तो औरों ने किए पर तेरा नया अंदाज है या उसे तूने वो सजदा किया जिस पर खुदा को नाज है तूने वो सजदा किया जिस पर खुदा को नाज है न मस्जिद में न बैतुल्लाह की दीवारों के साए में न मस्जिद में न बैतुल्लाह की दीवारों के साए में नमाज इश्क अदा होती है तलवारों के साए में नमाज इश्क अदा होती है तलवारों के साए में दोस्तों ऊ मंजर हो कि सूरज जो हुआ है कुदसिया ने फल ई पर मरे ताज्जुब से मेरे लिया पूरा ने जन्नत पर ताज्जुब में हुई अल्लाह ताला फरिश्ते के सामने फख्र फरमाए तो अरे जय तो के फरिश्तो अंदर आदम के पैदा के हो से तरह क्या के इनकी पैदा करे की कोई जरूरत है इबादत वाला करे तस्बीह ला करे असा काफी है यूं मेरा पैदा है करबला में आज मुझे नबी तो नवास हुसैन बना किन अंदाज बेचारा मोहब्बत बेचारा प्रसिद्ध करे किस कदर आका हुसैन को शौके नमाज था किस कदर आका हुसैन को शौके नमाज था भूले न वक्त कत्ल हो नेमत नमाज है भूले न वक्त कत्ल हो नेमत नमाज है इमाम हुसैन अली मकाम सर सैदी में जा रहा है सुभान रब्बिल आला सुभान रब्बिल आला सुभान रब्बिल आला जी सदा हुई अरे अली की आपकी रूह कफस और सुरे से परवाज करे दोस्तों शहीद जिन हालत में शहीद करी में आए हुए हैं उन हालत में कयामत नहीं उठी गोया उन हालत में जा रहा इमाम हजरत उस्मान रजी अल्लाह तआला की तिलावत के कई दे शहीद किया है इन हालत में जीना इमाम हुसैन अली मकाम भी अल्लाह तआला ने सर सजदे में जा रहा है सुभान रब्बिल आला की सदा है इमाम हुसैन अली मकाम शहीद किया है गोया कयामत की सुबह सुनी हजरत इमाम हुसैन अली मकाम सिद्धि में जा रहा है और इन हालत में जरा कयामत की अल्लाह के सामने इमाम हुसैन अली मकाम की शहादत में जाओ बाकी पूरा सबक मिले तो मुख्तसर में जा रहा खून में नहाओ जख्म सहो सर फिदा करो खून में नहाओ जख्म सहो सर फिदा करो और जब दीन पे वक्त आए यूं हक अदा करो जो जान मांगो तो जान देंगे जो माल मांगो तो माल देंगे मगर न होगा ये हमसे हरगिज़ के नबी का जाहो जलाल देंगे
मैदाने करबला में इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला शहीद थे आए। आपकी शहादत के बाद पर इन्हीं की खबासत पूछी ना है इरा शहीद थे इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह आसमान पते जो हुआ है ये इम्तिहान का जवाब ही नहीं सूरज के गरज लगी होती तो बी जो तारा पड़ने का बेतुल मुकद्दस की धुओं पर पत्थर खाया और इनके नीचे ताल्लुक मिले जन्नत कोई लोहा क्यों रोना जन्नत कि जिन नबी ने जिन नवासे के अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम चुबू न हो नादा को कोई नबी नबी के नवासे के शहीद करें दोस्तों इन्हीं के इमाम हुसैन अली मकाम की अल्लाह तआला की दर्दनाक शहादत है। अल्लाह की बारगाह में दुआ अल्लाह तआला पाके इमाम हुसैन अली मकाम सच्ची मोहब्बत और इन्हीं के गुस्वाद नक्शे कदम ध्यान अल्लाह तौफीक अता फरमाए ये चंद कलिमात अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कमल सामने कमल करें।